दोस्तों, आपका आदित्य विज्ञान क्लास में स्वागत है। हम लोग पार्ट 1 में वेवलेंथ का फर्स्ट पॉइंट तक पढ़े थे। आज सेकंड पॉइंट स्टार्ट करेंगे। वेवलेंथ इज द मैक्सिमम डिस्टेंस इन विच ए साउंड वेव रिपीट इटसेल्फ। वेवलेंथ जो होता है कम से कम डिस्टेंस में अपने को रिपीट कर लेता है। इन अदर वर्ड, दूसरा शब्द में, इट इज कंबाइंड लेंथ ऑफ कंप्रेशन एंड एन एडजेसेंट रियल फ्रैक्शन. It is represented by Greek letter lambda. It is I and it is meter. Time period. The time period is the time taken by the vibrating oscillation object to complete one vibration. टाइम पीरियड उसे कहते हैं जो टाइम टेकन लेता है वन ओसिलेशन कंप्लीट करने में, वन वाइब्रेशन कंप्लीट करने में ओसिलेशन जितना टाइम लेता है। फ्रीक्वेंसी, द फ्रीक्वेंसी इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ ओसिलेशन पर सेकेंड। फ्रीक्वेंसी उसे कहते हैं जो नंबर ऑफ ओसिलेशन पर सेकेंड डिफाइन करता है। फ्रीक्वेंसी इज मेजर इन हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी को कम मापते हैं कैसे? हर्ट्ज में। व्हेन एन ऑब्जेक्ट मेक वन वाइब्रेशन इन 1 सेकेंड देन इट्स फ्रीक्वेंसी इज 1 हर्ट्ज। जब एक वाइब्रेशन एक सेकेंड में 1 हर्ट्ज देते हैं तो 20 ओसिलेशन 1 सेकेंड में 20 हर्ट्ज देंगे। रिलेटेड बिटवीन टाइम पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी, since the frequency of vibrating body is solid is equal to reciprocal or inverse of its time period. F equal to 1/t, फ्रीक्वेंसी निकालना है तो 1 टाइम पीरियड, वैसे हम लोग को टाइम पीरियड निकालना है तो 1/f, वेलोसिटी ऑफ साउंड, फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ, ऐसे ही सब है। आगे चलते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड देख सकते हैं दोस्तों। कैरेक्टर ऑफ साउंड, देयर आर 4 कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड विच इट कैन बी रिकॉग्नाइज। देयर आर लाउडनेस, इंटेंसिटी, पिच एंड क्वालिटी। चार कैरेक्टरिस्टिक्स के हैं, लाउडनेस, इंटेंसिटी, पिच और क्वालिटी। लाउडनेस, द लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड ऑन द एम्पलीट्यूड। लाउडनेस हम लोग पढ़ेंगे। द लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड ऑन द एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन। साउंड का लाउडनेस निर्भर करता है एम्पलीट्यूड पर। एग्जाम्पल में, व्हेन ए सितार स्ट्रिंग इज प्लक्ड लाइटली देन इट वाइब्रेट विथ अ स्मॉल एम्पलीट्यूड एंड प्रोड्यूस्ड ए साउंड। On the other hand, when the cigar string is plucked hard, then it start vibrating with a large amplitude and produce loud sound. The loudness of sound depends on the amplitude of vibration of sound producing object. जो लाउडनेस, साउंड का लाउडनेस होता है डिपेंड ऑन दी एम्पलीट्यूड वाइब्रेशन प्रोड्यूसिंग ऑब्जेक्ट। लाउडनेस ऑफ साउंड इज proportional to the square of the amplitude of the vibration producing the sound. The loudness is expressed in a unit called decibel. साउंड लाउडनेस, हम लोग सांस लेते हैं 10 डेसिबल लाउडनेस पैदा करता है। सॉफ्ट वॉइस पर 30 डेसिबल, नॉर्मल कन्वर्सेशन 60 डेसिबल, बिजी ट्रैफिक 70 डेसिबल, एवरेज फैक्ट्री 80 डेसिबल। नोट, अबव 60 डेसिबल द नॉइज बिकम फिजिकली